एक ऐसा एक एप्लीकेशन जो कि आपको मतलब फोटो का साइज मतलब कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो आपका मर्जी से। तो कैसे कर पाओगे, मैं इस वीडियो में यही बात करने वाला हूँ। सबसे पहले प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर पे आने के बाद आप लोग को इधर सर्च करना है इमेज कॉम्प्रोमाइज़। सो गाइस इमेज कॉम्प्रोमाइज़ लेके पहला एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड कर लेने के बाद मैं कोई भी एक इमेज को सिलेक्ट करके आप लोग को दिखा दूँ कि मेरा कितना MB सिलेक्ट करके आप लोग को दिखा दूँ। सो देख सकते हो मैं इधर कोई भी 50 MB दे देता हूँ। 50 KB दे के मतलब क्लिक करके कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया। तो देख सकते हैं मतलब ईजिली हो गया कॉम्प्रोमाइज़। आपका मर्जी से आप सिलेक्ट कर सकते हो।